दो से भाग होने का नियम। हमें दो से भाग होने का नियम देखेंगे। कोई दी गई संख्या दो से भाग तभी होगी जिसका इकाई अंक 0, 2, 4, 6, 8 में से कोई हो, तभी हमारा दो से भाग होगा। जैसे इन संख्याओं को देखिए 3, 6, 3, 4, 7, 0, 7, 5, 9, 3, 2, 8, 5, 9, 7, 4, 7, 7, 7, 9, 6, 1, 1, 0, 3, 5, 7, 8। इन संख्याओं को देखिए में से प्रत्येक संख्या दो से भाग होगी क्योंकि इसका इकाई अंक 0, 2, 4, 6, 8 है। क्योंकि इसका इकाई अंक 0, 2, 4, 6, 8 है, इसलिए यह संख्या दो से भाग लगेगी।